नुस्खा या टोटका नंबर 4, खांसी के लिए चाय या जोशानदा। इसके लिए जो अज्जा आपको चाहिए वो हैं दालचीनी 5 ग्राम, बिदाना 5 ग्राम, मुलट्ठी छिली हुई 15 ग्राम, इंजीर 10 ग्राम, खसखस 3 ग्राम और मिश्री 25 ग्राम। तमाम अज्जा को आधे लीटर पानी में जोश दें तकरीबन 5 मिनट तक। उसके बाद छान लें और इसमें से आधा कप दिन में 3 बार खाने से तकरीबन आधा घंटे पहले पिएं। हर किस्म की खांसी के लिए मुफीद है और ख़ास तौर पर वो नज़ला ज़ुकाम और खांसी जो कि सर्दी में हुआ करता है उसके लिए तो ये इंतहाई मौसर है।